गुड गुड आफ्टरनून मैम। हाउ आर यू ऑल? आई एम गुड मैम, एम हाउ आर फाइन मैम, हाउ आर यू? यू? आई एम आल्सो गुड। चर्पिंग चर्पिंग टुडे। गुड गुड। सो यू आर मिसिंग द कॉलेज, मिसिंग द यस टीचर्स। मैम नाउ हाँ, वांट कॉलेज रीओपन, सिर्फ आप मेरी लोग तो को मिस कर इंपॉर्टेंट रहे हैं और अदर किसी को इवेंट है। नहीं। हाँ क्या बोल रही है? मैम सिर्फ कॉलेज और आपको मिस कर रहे हैं और किसी को भी नहीं। अच्छा अच्छा ओह अच्छा लगता है नाश्ते में मस्का खा के मस्का आई मस्का है। नहीं है। मुझे क्यों मिस कर रहे हो? व्हाट इज स्पेशल? अरे मैम सारी टीचर्स को बोला। हाँ समझ गई मैं। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून। सभी टीचर्स के बारे में ही बोल रही हूँ। क्या स्पेशल है ऐसा टीचर्स में? ज्ञान की देवी हो मैम आप लोग। ओहो क्या ये बात मुझे कह दी मालूम हमारी। ही सही नहीं बात है। था, ये तो मुझे मालूम ही नहीं था। आप जितना ज्ञान दो उतना कम है, बस ओहो असाइनमेंट मत जी जी देना। बिल्कुल मैम। बस बस अच्छा रुला देगी। मैंने असाइनमेंट दिए बस गूगल क्लासरूम में कर। शेयर किए, मालूम नहीं पड़ा तुम्हें? अरे नो कौन मैम सा सॉरी, असाइनमेंट मैम? हाँ कौन सा असाइनमेंट मैम? मैंने ग्रामर अच्छा एक्सरसाइज शेयर की है गूगल क्लासरूम में। तो नहीं मैम असाइनमेंट है नो मैम, क्या मैम नहीं वो असाइनमेंट है या फिर वो नोट्स है? नोट्स नहीं है देखा? अच्छा तुम लोगों ने मतलब ये भी चेक नहीं किया है? नहीं नहीं मैम नहीं मैंने देखा मैंने। देखा, पर मुझे लगा वो नोट्स है, असाइनमेंट नहीं पता था। क्यों नोट्स मैम कैसे हो सकते हैं वो? सीरियस में क्या अब नोट्स चाहिए ग्रामर में तुम्हें? चाहिए नोट्स? नो मैम नो नो। सो वी वर डूइंग अबाउट प्रेपोजिशन लास्ट टाइम, करेक्ट? यस यस मैम। सो आई वाज टेलिंग अबाउट सम प्रेपोजिशंस व्हिच यू नीड टू अंडरस्टैंड, करेक्ट? व्हाट आई टोल्ड यू आई लास्ट थिंक यू टाइम? हैव कंप्लीटेड व्हाट? प्रीपोजिशन। I haven't completed because I want to tell you more about prepositions. Though it's very difficult to tell a lot about prepositions, but still I want to tell you. Okay, I told ma'am. you about since, for and all. You don't want to learn about preposition anymore, then I will not. Yes, ma'am. Since and for, this difference I told you, like since is used when you are telling a point of time and for is used when you are talking about period of time. So since is used when you talk about point of time. And for is used for period of time, that you need to understand. Okay. Anyone of you have registered for extension activity? Yes, ma'am. Registered? Yes, ma'am. I have done. Okay. So, registration fee is there? Yes, yes. How much it is? 100 rupees. Okay. So you have been asked who gave you information about? Yeah, she asked me. Then I but told, what did you tell? I told your name. Achha. Period of registration ki baat ho rahi hai? Like NSS, there is one activity in the college which is extension activity. उसके registration के बारे में मैंने तुम्हें बताया था ना थोड़ा, इसलिए मैं पूछ रही हूँ किसी ने register किया है क्या? Okay. So since is used for point of time and for is used for period of time. For example, if I say I have been reading this book since morning. Clear? If I say I have been reading this book, I have been watering the plants
for 2 hours. Is it clear? Yes. So I have been watering the plants for 2 hours means there are 24 hours in the day. Correct? So you don't know which 2 hours the person is talking. So it's period of time. Point of time means morning, afternoon, evening, night, fix. Or you can say since 1975. Okay? Since 6 a.m. If I say since 6 a.m. So 6 a.m. is once only in a day, na? It's not twice. Is it clear? Understood? Yes, ma'am. So yes, for ma'am. Point of time we use since. For period of time we use yes, ma'am. Since. Suppose since. I have been reading this book since to November, na? It is since October, I say. October 2020. Okay. So, that way you use since. When it is fixed, when it is not fixed, it's period. For, suppose I say I have been watering the plants for 2 hours, or you can say 2 months. Okay. 2 years, anything like 5 years, 15 years, anything. Is it clear? So difference is clear when we use since, when we use for. Hello. Is it clear to you? Yes, ma'am. Yes. To every yes, one of you. Yes, ma'am. Oh. ये हर बार तुम लोग क्या पूछते हो, लिखना है क्या? जो भी मैं पढ़ाती हूँ वो लिखने का ना, पूछना क्या इसमें, लिखना है क्या? Okay, so should I go to next point? Then I told you difference between in and into last time, correct? Told na? Then when at and in also, that I live at Ghatkopar in Mumbai, okay? Suppose I say I stayed at dash hotel. Okay, so you stayed at, suppose you say Bharat Cafe. Okay, in Mumbai. So it is name of the restaurant where you stayed in Mumbai. Okay. Is it clear? So in Mumbai it is a smaller place. So you will write I stayed at. Is it clear? Then yes. In, within, with and within. In and into also I made clear. Na? I went to the room, I am in the room, he went into the room and all. Correct? Last time. Then, below, till, until, I am standing below the building. Correct? So, he is sitting under a tree. Okay, so when we talk about
we have to keep in mind certain things when we talk about prepositions. Okay, as much as you read English, you will come to know more about the usage of preposition. Then I told you that some prepositions are fixed. Okay, he, suppose I say he has applied dash, okay, the post of principal. Okay, now what will be there in the blank? Or I say he has applied, suppose, sorry, to the secretary. Now apply is the same verb, okay, but it may have different preposition. He has applied, here we will use for. He has applied for the post of principal. Okay, he has applied to the secretary. So you apply to somebody, but you apply for the post. Is it clear? Understood? Yes. कौन सा टॉपिक है? ये कौन महान इंसान है जिसको टॉपिक भी नहीं मालूम? We are doing preposition. He has applied to the post. To the post of principal नहीं आएगा. He has applied for the post of principal. He has applied to the secretary. Is it clear? तो आप post के लिए apply करेंगे तो for आएगा. अगर आप application जिसको भेज रहे उसके लिए to आएगा. When you write a letter, you write to the principal. You don't write for the principal. Correct? Understand? Yeah, ma'am. No? Yes. Yes, ma'am. Should I rub this? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Is it clear? Now I sent you one exercise, grammar exercise in the classroom, Google classroom. I am showing you that as well. देखो मैंने तुमको exercise भेजा है Google classroom में. ये identify subject and predicate in the following sentence. हाँ मैम, I have done that half. मैम मेरे पास नहीं है. मैम आपको वो pictures क्लिक करके भेजू क्या? नहीं नहीं, कुछ भेजना नहीं है, तुम्हें प्रैक्टिस के लिए दिया है मैंने. अगर तुम्हें कुछ समझ नहीं आया तो तुम इसमें से पूछ सकते हो मुझे. एड क्वेश्चन टैग टू द फॉलोइंग सेंटेंस. मैंने 10-10 सेंटेंस हर टॉपिक पे दिए हैं तुम्हें ताकि तुम प्रैक्टिस कर सको ना. इज इट क्लियर? सिर्फ एग्जाम में आएगा क्या मैम? यस मैम. हाँ नहीं तो एग्जाम जो मैं पढ़ाऊंगी उसमें से एग्जाम में उससे रिलेटेड एग्जाम में आएगा क्या उससे बाहर से आएगा? मतलब इसी में से आएगा ये पूछा? नहीं नहीं, इसमें से वो मैं नहीं बता सकती किस में से आएगा और मुझे मालूम भी नहीं है क्योंकि इट इज नॉट नेसेसरी. यू आर टॉट द सेम पेपर सीएस बाय मेनी टीचर्स, करेक्ट? आपकी क्लास में कितने टीचर आते हैं सीएस पढ़ाने के लिए? मोर देन 4-5 मैम. 4-5? मोर देन 4-5? आई मीन 2 या 3 because Do every every day we have different teachers for CS. चार दिन चार अलग अलग टीचर है ना? Yes. ठीक है, तीन है या चार है जो भी है. मैं तुम्हें तो मैं ये बोल रही हूँ क्या आएगा ये तो मैं तुम्हें नहीं बता सकती. करेक्ट? यस मैम. ठीक है, बट किस टाइप से आएगा वो बता सकती हूँ. जो मैंने टॉपिक पढ़ाया उससे रिलेटेड मैं तुम्हें बता सकती हूँ. करेक्ट? तो मैंने तुम्हें ये एक्सरसाइज इसलिए दी है ताकि तुम प्रिपेयर करो. कभी ना कभी तो तुम्हारे इंटरनल्स होंगे ना. अभी एस वाई और टी वाई के इंटरनल्स कल परसों से शुरू होने वाले, कल या परसों से. तो तुम्हारे भी इंटरनल्स कभी तो होंगे ना एग्जाम. इज इट क्लियर? तो प्रैक्टिस yes, तो प्रैक्टिस करो और उसके बाद अगर किसी को समझ नहीं आता है तो मेरे से क्लास में डिस्कस कर सकते हैं ना हम.
ओके मैम, मिल गया मैम. इज इट क्लियर? हां मैम. अंडरस्टूड ना? इसलिए मैंने तुम्हें अभी ये दिखा भी दिया है ताकि तुम्हें ये नहीं लगे कि मैं बोल रही हूँ तुम्हें मिला नहीं मिला. तुम देख लो अभी गूगल क्लासरूम सब लोगों ने ज्वाइन किया है कि नहीं किया है, वो भी तुम्हें ही मालूम होगा ना. मैंने पोस्ट किया हाँ, तो फिर अभी मैंने बिगनिंग में लिंक पोस्ट किया था. मैम एक बार वापस कर देते लिंक. अभी वो लिंक मेरे पास नहीं है, तुम्हारे क्लास में से किसी के पास होगा ना. बिगनिंग में मैंने लिंक था. तीनों सीएस का अलग अलग कोड है क्या तीनों मैम का? मुझे मुझे मेरा कोड मालूम है बाकी. यस यस हाँ, नहीं, क्योंकि मैंने एक ही कोड डाला और मुझे तीनों मैम का मिल गया. हाँ डिफरेंट क्लासेस है, तीनों के डिफरेंट क्लास. हाँ क्लास डिफरेंट है वो पता है, लेकिन मैंने सीएस का कोड एक ही डाला और तीनों मिल गया. एक्चुअली सब सब्जेक्ट का कोड सेम होता है और क्लास अलग होते हैं बस, और कुछ नहीं है उसमें. क्लास सेम, कोड सेम रहता है? कोड सेम कैसे हो सकता है? हिस्ट्री का कोड अलग है मगर सीएस का. जैसे ये पहले बच्चे बहुत बोल रहे थे कि मतलब बाकी लोग बच्चे नहीं कि तीनों मैम का कोड अलग अलग है और मगर मैंने एक ही कोड डाला और मुझे तीनों मैम के नोट्स मिल गए. अच्छी बात है. मुझे ऐसे नहीं लगता कि तीनों का कोड एक जैसा होगा. तीनों मैम का कोड सेम है, मतलब दूसरा कोई और सीएस का कोड नहीं है, एक ही कोड है. हाउ कैन इट बी? हां मैम प्रिया सही बोली, मेरे साथ भी ऐसा हुआ. बहुत सारे क्लासेस हैं तो रोसलिन मैम के अलग है, मारिया मैम के अलग है और आपके अलग है. हां सिर्फ क्लास अलग है, सीएस क्लास अलग है, मैम के कोड सेम ही है तीनों के. सेम है से मीटिंग की बात कर रही थी या फिर क्लासरूम की बात? बाकी हिस्ट्री और बाकी दूसरे क्लासरूम का कोड अलग. अरे गूगल क्लासरूम का कोड बोल रही हूँ मैं. वही मैं भी सोच रही हूँ मैम. लेक्चर का कोड नहीं बोल रही हूँ. वो सेम ही रहते हैं वो बुद्धू लोगों. लोग सीएस के लेक्चर के कोड की बात कर रहे हो. हाँ मैम मैं भी वही बात कर रही थी. नहीं मैं क्लासरूम की बात बोल रही हूँ, गूगल क्लास. हाँ हाँ वही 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 क्लासरूम वही बात कर रहे हैं. अच्छा ठीक है, मेरे पास इस अगर तुम्हें मिल रहा है नोट सेम कोड से तो बहुत अच्छी बात है सब टीचर्स का. मुझे क्या लेना देना छोड़ो. तो फिर क्यों पूछ रहे हो मेरे से कि क्लासरूम कोड क्या है? नहीं नहीं मैंने ये नहीं, मुझे ये जानना था कि सचमुच अलग कोड है या सब बस डरा रहे हैं. नहीं मैंने अभी क्या है, मैंने शुरू में जब क्लास क्रिएट किया था ना, क्लासरूम गूगल क्लासरूम क्रिएट किया था, तब मैंने कोड भेजा था ग्रुप में. सबसे पहले मैंने ही भेजा था, जिस दिन लेक्चर लिया था फर्स्ट तुम्हारा उसी दिन भेजा था मैंने तुम्हें. यस मैम सबसे पहले आपका ही था. हां क्योंकि मैंने सब प्रिपरेशन वेकेशन में ही कर ली थी, क्लासरूम वगैरह सब वेकेशन में ही बना लिया था. सो फास्ट मैम. हाँ मैं मेरा काम बिल्कुल टाइम पे करती हूँ, बिल्कुल टाइम पे. डेडलाइन फॉलो, डिसिप्लिन, एवरीथिंग आई फॉलो. सो आई एक्सपेक्ट माय स्टूडेंट आल्सो टू डू द सेम. बट मैम वी आर ऑपोजिट, सॉरी. बट आई विल मेक यू लाइक मी, डोंट वरी. ओके मैम. ओके सो लेट अस do the exercise on preposition now. So what you are supposed to do, you are supposed to wear your I card ओके. अभी व्हाट प्रेपोजिशन शुड बी देयर? व्हाट शुड बी देयर? यू आर सपोज टू वेयर योर आई कार्ड डैश योर नेक. यू एव स्टूडेंट इनटू इंटू कैसे आएगा? इंटू स्टूडेंट्स मस्ट अटेंड द लेक्चर डैश टाइम
यू आर सपोज टू वेयर योर आई कार्ड अराउंड योर नेक नॉट इन टू योर नेक इज इट क्लियर यस मैम इज इट क्लियर टू यू यस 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 अराउंड योर नेक ओके सो इट शुड बी A R O U N D around around your neck. Is it clear? Yes, sir. Student must attend the lecture. Kya aega? Within the time. On the time. On the time. Huh? In time. On the time. On the In time. Is it clear? Yes. So you understood how? See, there you have to keep in mind that you can learn most of the preposition if you read English lot. Automatically, it will come to your mind what should be there after this particular verb. Okay? He is. They are curious to know. To know about me. Okay. So there are two prepositions in this sentence. One is about and another is to. So curious to know about me. Is it clear? So about is one preposition. Is it clear? And another is to. Is it clear? Yes, ma'am. So this way prepositions are very important to learn. Without preposition, you can't make correct sentence. Is it clear? Yes, ma'am. Yes. Now, what is the difference when we use in or within? जैसे ही टोल्ड स्टूडेंट मस्ट अटेंड द लेक्चर आई टोल्ड इन टाइम यू आर टेलिंग ऑन टाइम विद इन टाइम ओके सो व्हाट इज द डिफरेंस व्हेन वी से इन एंड विद इन ओके सो आई विल फिनिश दिस वर्क दिस टॉपिक अरे ये क्या हो गया I will finish this topic अरे किसका चालू है ये I will finish this topic within one day if I say within one day okay And I say I will finish this topic within one day. And I say I will finish this topic in one day. So what is the difference? I will teach this story in 1 week. Teach this story. In 1 week. So what is the difference? I will finish this topic within one day. इसका मतलब क्या है? You will take only one day. Okay? Within one day you will finish this topic. Is it clear? You will not take 2 days, 3 days. Within one day. एक दिन के अंदर ही आप ये complete कर दोगे. When I say I will finish this topic in one day, so it may go to second day even. Okay? Exam होगा क्या? हाँ होगा. हाँ तो ये सब क्या चल रहा है अभी? Exam की बातें कहाँ से आ गई? Ma'am. हाँ. If I say I will teach this story in 1 week, so it means at almost 7 days I will take. It may be complete in 6 days. It may complete in 8 days even. Okay? Okay, ma'am. When I say I will finish this topic within one day means I will not take more than one day.
Is it clear to you the difference between within and in? Yes, ma'am. Okay. So when yes, I say ma'am. I will complete this work by evening. Okay. I will complete this assignment. Complete. Sorry, मैं I को भी कैसे type कर रही हूँ. ओहो. I will complete. Ignore I हाँ, this small I. I will complete this assignment. Within 5 hours. 5 hours. Okay. It means what? I will take maximum 5 hours to complete the assignment. Not more than 5 hours. It can be 3-4 hours even. Okay. But when I say I will complete this assignment in 5 hours, means 5 ghante. से कम नहीं लगेगा, ज्यादा बेशक लग जाए. इज इट क्लियर? यस. इन और विद इन का डिफरेंस समझ आया या नहीं तुम्हें? हाँ मैम समझा. यस. ओके. सो दिस वे प्रेपोजिशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट टू लर्न. इज इट क्लियर? बहुत सारे प्रेपोजिशंस है. देर इज नो लिमिट टू दिस टॉपिक इवन. सो वी कैन गो टू द नेक्स्ट टॉपिक और यू वॉन्ट मी टू टीच मोर ऑन प्रेपोजिशन? Ma'am, you can move. Next topic? Yeah, ma'am. Okay, so we will do next topic is conjunction. Yes, ma'am. There are conjunctions also are very much in number, but less than prepositions. Okay? But then you need to know what is conjunction. I told you last time which adds, which joins, which links two or more words, phrases, sentences. Okay, so the one conjunction we use maximum in our life is and. Ram and Shyam are going to school. And, correct? But, Ram is playing, but, okay? So, there are some conjunctions which you can, Ramu is playing. डैश. ओहो ये क्या हो रहा है. रामू इज प्लेइंग डैश श्यामू इज स्टडिंग. सपोज आई राइट दिस. सो इसमें क्या यूज कर सकते हैं हम कॉन्ट्रास्ट के लिए? बट. ठीक है. रामू इज प्लेइंग बट. क्या यूज कर सकते हैं? बट. करेक्ट. बट. बट यूज कर सकते हैं. फिर हम वाइल यूज कर सकते हैं. एक रामू इज प्लेइंग वाइल श्यामू इज स्टडिंग. करेक्ट. और क्या यूज कर सकते हैं? व्हेन भी यूज कर सकते हैं. कि रामू खेल रहा है जब श्यामू. हाँ. ड्यूरिंग नहीं यूज कर सकते. रामू इज प्लेइंग ड्यूरिंग श्यामू इज स्टडिंग इज रॉन्ग सेंटेंस. ठीक है. इज इट क्लियर? सो एडिशन के लिए हम क्या यूज करते हैं? एंड एज वेल एज. एडिशनली in addition to, okay, ये हम यूज करते हैं एडिशन के लिए. तो आई कैन ऑल्सो यूज रामू इज प्लेइंग एंड श्यामू इज स्टडिंग. करेक्ट. कर सकती हूँ ना? यस. इज इट क्लियर? तो हम ये भी यूज कर सकते हैं कि रामू इज प्लेइंग एंड श्यामू इज स्टडिंग. बट आपको एंड यूज करना है या बट यूज करना है डिपेंडिंग ऑन द
communication. Depending on what you want to communicate. Is it clear? फिर हम यूज करते हैं नॉट ओनली बट ऑल्सो, बट ऑल्सो ये किसका चालू है ऑडियो, प्लीज स्विच ऑफ. नॉट ओनली बट ऑल्सो, ओके बी वी ऑल्सो यूज, इट इज ऑल्सो अ कंजंक्शन. नॉट ओनली बट ऑल्सो, ही इज नॉट ओनली shouting he is not only shouting shouting but also also abusing his neighbors. Clear? He not only shouting at but also abusing his neighbors. Okay, तो shout के साथ कौन सा preposition use करना है? At. Okay? Not only but also ने he is shouting. अगर हम एक sentence लिखते हैं he is shouting, दूसरा sentence लिखते हैं he is abusing his neighbors. उसको combine किसने किया? Not only but also. ठीक है? इसको हम as well as भी use. He is shouting as well as abusing. Correct? Is it clear? Yes, ma'am. He yes, ma'am. Is shouting at and abusing his neighbors. तो एंड भी यूज कर सकते हैं. सो आपको कौन सा प्रेपोजिशन सॉरी कौन सा कंजंक्शन यूज करना है डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन, डिपेंडिंग ऑन व्हाट यू वांट टू से, हाउ यू वांट टू से. ठीक है, तो एक ही सिचुएशन में दो तीन कंजंक्शन भी यूज कर सकते हैं हम लोग. अंडरस्टूड? बट इट इज नॉट नेसेसरी. ये कंजंक्शन का स्पेलिंग भी रॉन्ग हो गया है क्या मेरा? ओ, तुमने किसी ने बताया ही नहीं कंजंक्शन का स्पेलिंग रॉन्ग हो गया. मैम बट समझ गए हम लोग कितना है कंजंक्शन. तुम लोग बहुत समझदार हो वैसे, नो डाउट. ये किसके मैम? आपके ना? क्या मैम आप ही तो सिखाती हो. हाँ स्पेलिंग मिस्टेक है बट समझ जाओ. मैम हम लोग सुबह से बटरिंग कर रहे हैं आपको. हाँ अरे नहीं यार क्या मिलेगा, सुबह तो लेक्चर चालू ही नहीं हुआ था. श्वेता क्या बोल रही हो? अरे हम लोग को मिलेगा क्या? अरे ठीक है मैं भी समझ गई, सुबह मींस एक बजे से. यस मैम, उसका कहने का मतलब ये है. ओके, बटरिंग करना स्टूडेंट्स का काम है बट टीचर को ये समझना चाहिए कि स्टूडेंट बटर कर रहे हैं या रियलिटी बोल रहे हैं. करेक्ट मैम, बिकॉज आई एम टीचिंग सिंस लास्ट ऑलमोस्ट 17 इयर्स इन दिस वेरी कॉलेज, सो आई नो variety of students and how you say what you say and when you really say what you say. अब मैं नहीं करूँगी. You are smart, okay? More than us. नहीं, everybody is smart. I am not smart, rather I am very innocent and sometimes very foolish as well. Oh, no, ma'am. अरे नहीं ma'am. नहीं, तुम उसको literally लो मत, but this is what people consider about me. They think that I am very foolish. टीचर कैसे हो फिर उनको बोलो. नहीं, मुझे मैं किसी को कुछ बोलना नहीं चाहती. मुझे ऐसे लगता है व्हाई शुड आई गिव द सर्टिफिकेट दैट आई एम नॉट फुली. करेक्ट करेक्ट, है ना? सही, ये भी सही है. अगर सामने वाले को ये लग रहा है कि मैं फुलिश हूँ तो बहुत अच्छी बात है ना. लेट हिम और हर कंसिडर इट दैट आई एम फुलिश. करेक्ट? Yes. Correct. Why should I give the certificate that I am intelligent? Because the person may be more intelligent than me, and that's why considering me foolish, no? ऐसे भी तो हो सकता है. Yes. There are so many intelligent people in this world, na? I am not the only one. Correct. So. Correct, ma'am. If. अच्छा चलो अभी हमने
एक कंजंक्शन यूज करते हैं, इफ इफ समबडी कंसिडर मी फुलिश आई एक्सेप्ट इट ग्लैडली. ओके ओके. इफ समबडी कंसिडर मी फुलिश I accept it gladly. Because it is that person's interpretation about me, correct? It is not in my hand how people treat me, correct? ये अपने हाथ में नहीं होता है ना कि सामने वाला आपसे कैसे बिहेव करेगा, है ना? So if it's also a conjunction, हाँ मैंने तुम्हें conjunction समझाने के लिए लिखा है ये sentence. If it's conjunction, is it clear? Yes, ma'am. Then because is also conjunction. Is it clear? Another conjunction is because. Yes, ma'am. Now somebody considers me foolish. एक sentence ये हो सकता है, ठीक है? Second, I accept it gladly. दूसरा sentence ये है. इसको किसने combine किया है? Join किया है? If ने. Because तो बाद में है ना मैडम. It is not in my hand, third sentence है. I accept it gladly and it is not in my hand. इन दोनों sentences को किसने combine किया है? Because. Is it clear? People treat me. People treat me is one sentence. Okay? यहाँ पर how भी conjunction के रूप में count कर सकता है. तो how people treat me. It is not in my hand. How people treat me. So how is also a conjunction here. Is it clear? Yes, ma'am. So conjunction kya hota hai? Samajh aaya? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Aur bahut sare example hai conjunction ke. Theek hai? Aur bhi batati hu. Yes, ma'am. I say I worked hard. So I got the job. ठीक है? So क्या है? So is also conjunction. ठीक है? अभी same sentence को मैं लिख सकती हूँ. I worked hard. As a result, okay? I got the job. As a result. तो as a result भी क्या हो जाएगा? Conjunction हो जाएगा. ठीक है? Is it clear? अगर हम इसको वापस से रिपीट करो ना. I worked hard, so I got the job. ठीक है? तो so क्या है? Conjunction. क्योंकि I worked hard एक sentence है, I got the job दूसरा sentence है. दोनों को किसने join किया? So ने. So की जगह हम और दूसरे conjunction भी use कर सकते हैं इसी sentence में. क्या? Therefore. And, yes. And? 1 minute. हा? Therefore. Yes, बोलो. Therefore यूज कर सकते हैं, hence यूज कर सकते हैं. I worked hard, therefore I got the job. I worked hard, hence I got the job. Clear? बोलो, कौन पूछ रहा था कुछ? मैम यही पूछ रही थी कि I worked hard and I got the job. हाँ. And भी आ सकता है ना? हाँ, आ सकता है. वही तो मैं बोल रही हूँ कि सेम सिचुएशन में आप कई कंजंक्शन यूज कर सकते हो, बट आप क्या बोलना चाहते हो? यही बोलना चाहती थी मैम. नहीं नहीं, इट डिपेंड्स व्हाट यू वांट टू से थ्रू दैट सेंटेंस अकॉर्डिंगली यू यूज कंजंक्शन. ऐसे बोल रही हूँ. आई वर्क हार्ड देयरफॉर आई गॉट द जॉब. आई वर्क हार्ड हेंस आई गॉट द जॉब. आई वर्क हार्ड एंड आई गॉट द जॉब. आई वर्क हार्ड एज अ रिजल्ट आई गॉट द जॉब.
इस रिजल्ट एज ए रिजल्ट की जगह आप रिजल्टेंटली भी यूज कर सकते हो. ठीक है, फिर सब्सिक्वेंटली भी यूज कर सकते हो. फिर आप कॉन्सिक्वेंटली भी यूज कर सकते हो. सबका मीनिंग सेम ही है. रिजल्टेंटली, सब्सिक्वेंटली, कॉन्सिक्वेंटली. ठीक है, इज इट क्लियर? यस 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 मैम, इट इज क्लियर. तो एक सेंटेंस में आप कौन से कंजंक्शन यूज करोगे, व्हाट डू यू वांट टू से. अगर आपको सिंगल सेंटेंस आता है या आपको एक पैराग्राफ आता है जिसमें आपको कंजंक्शन फिल करना है, सब चीजें डिपेंड करती है किस कॉन्टेक्स्ट में आप बोल रहे हो. ठीक है, अगर आप कॉन्ट्रास्ट आप ये बोलना चाह रहे हो, जैसे मैंने सेंटेंस दिया राम इज स्टडिंग व्हाइल श्याम इज प्लेइंग सपोज, ठीक है ना, तो मैं वहां पे ये बताना चाह रही हूँ कि राम तो पढ़ रहा है बट श्याम खेल रहा है. ठीक है, बट अगर मैं ये बोलती हूँ राम इज स्टडिंग एंड श्याम इज प्लेइंग, आई एम जस्ट टेलिंग कि राम क्या कर रहा है श्याम क्या कर रहा है, बट मेरे को अगर उन दोनों के उसमें डिफरेंस बताना है कि एक पढ़ रहा है एक खेल रहा है, तो मैं बट ही यूज करूंगी ना, वाइल यूज करूंगी. बट अगर मेरे को सिंपली बताना है कि राम पढ़ रहा है और श्याम खेल रहा है, तो आई कैन यूज एंड एज वेल डिपेंडिंग व्हाट आई वांट टू से. इज इट क्लियर? यस मैम, इट्स क्लियर. इफ आई से सी सपोज आई टॉक्स अबाउट टू सिस्टर्स, अरुणा इज फैशनेबल एंड आई कैन से एंड ईरानी इज सिंपल. सपोज आई से दिस, सो मैं खाली दो बहनों के बारे में बात कर रही हूं कि अरुणा फैशनेबल है और ईरानी सिंपल है. बट इफ आई से अरुणा इज फैशनेबल वाइल ईरानी इज सिंपल और बट ईरानी इज सिंपल, तो व्हाट आई वांट टू शो कि दे आर ऑपोजिट टू ईच अदर. इज इट क्लियर? यस मैम, इट्स क्लियर. अंडरस्टूड? यस यस. तो किस कॉन्टेक्स्ट में आप क्या बोल रहे हो, डिपेंडिंग ऑन दैट सिचुएशन यू विल यूज कंजंक्शन डिफरेंट सिचुएशन. अगर आपको कॉन्टेक्स्ट नहीं पता तो अगर सपोज एक सेंटेंस आता है, आप दोनों में से तीनों में से कोई भी कंजंक्शन फिल करोगे वो करेक्ट कंसीडर होगा. इज इट क्लियर? बट अगर कॉन्टेक्स्ट दिया हुआ है तो फिर अभी आप सब में एंड भरने की कोशिश करोगे तो नहीं होता है ना. सपोज आपको दो सेंटेंस दिए हैं कंजंक्शन के, आप दोनों में एंड भर देते हो, ये दोनों में एंड आएगा ही, ऐसे नहीं. इज इट क्लियर? यस मैम, इट्स क्लियर. यस मैम, अंडरस्टूड. सो देयर आर सो मेनी कंजंक्शन, देयर इज अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ कंजंक्शंस. ओके, देन वी कैन से आई गॉट लेट, सपोज I completed my work. I got late. इसमें क्या आएगा? Dash I completed my work. But however भी आ सकता है. I got late. However I completed my work. ठीक है? ठीक है? But भी आ सकता है. ठीक है मैम, हाउएवर कैसे आएगा? क्यों नहीं आ सकता मैम, कैसे आएगा बताओ ना. देखो अभी व्हेन यू से आई गॉट लेट बट आई कंप्लीटेड माय वर्क, तुम किसी को ये बता रहे हो. सपोज तुम्हारा सीनियर तुमको पूछ रहा है तुम आज लेट आए थे क्या, ना, तो तुम बोल सकते हो आई गॉट लेट बट आई कंप्लीटेड माय वर्क. फिर वो कुछ और बोलता है तो तुम ये बोलते हो यस आई गॉट लेट हाउएवर आई कंप्लीटेड माय वर्क. ठीक है, ओके, इज इट क्लियर? मतलब हाउएवर मींस या मैं तुम ये बताना चाह रहे हो कि नो डाउट यू हैव गॉट लेट बट
Anyhow, you completed your work, no? Whatever is assigned you for that particular day. However, फिर भी किसी भी तरह मैंने अपना काम कंप्लीट किया है. Is it clear? But you can't use I got late when I completed my work. Ma'am, while I completed my work नहीं यूज कर सकते यहाँ पे आप. मैम इफ एग्जाम में ये दोनों में से कोई एक वर्ड यूज किया तो मार्क्स मिलेगा ना. हाँ okay. वही बता रही हूँ मैं कि एक सेंटेंस में आप दो कंजंक्शन फिल कर सकते हो बट इसका मतलब ये नहीं है. अभी आई गॉट लेट बट आई कंप्लीटेड माय वर्क. आई गॉट लेट हाउएवर आई कंप्लीटेड माय वर्क. ठीक है बट इसमें आप आई गॉट लेट एंड आई कंप्लीटेड माय वर्क भी लिख सकते हो एंड भी लिख सकते हो. आई गॉट लेट मैं लेट हो गया और मैंने अपना काम किया. बट कौन सा ज्यादा सुटेबल लग रहा है? एंड ज्यादा सुटेबल लग रहा है बट सुटेबल लग रहा है ये तुमको देख. हाँ बट तो यू आर एबल टू डिफरेंशिएट ना विच वन इज बेटर. करेक्ट आपको ये पता चलता है ना बट यहाँ पे बेटर है कि एंड यहाँ पे बेटर है ना. आया तो आपको ये देखना है कि कौन सा बेटर कंजंक्शन आप यूज कर सकते हो इस सिचुएशन में इस कॉन्टेक्स्ट में. इज इट क्लियर? यस मैम. अच्छा अभी सपोज हम कहते हैं ही एज वेल एज हिज ब्रदर्स डैश डिसिप्लिन्ड. सपोज मैं यू ये सेंटेंस यूज कर रही हूँ तो ही एज वेल एज हिज ब्रदर्स इज आएगा. जब हम एज वेल एज यूज करते हैं तो फर्स्ट एज वेल एज से पहले जो सब्जेक्ट होता है उसके अकॉर्डिंग वर्ब यूज होती है ये ध्यान रखना. ठीक है ये एज वेल एज क्या है कंजंक्शन है. करेक्ट अभी हम इसकी जगह ही एंड हिज ब्रदर्स भी यूज कर सकते हैं. करेक्ट समझ आ रही है मेरी बात? नहीं कर रहे हो रिपीट ही एंड हिज ब्रदर्स. अगर हम ये सेंटेंस लिख रहे हैं ही एंड हिज ब्रदर्स तो हम क्या लिखेंगे आर डिसिप्लिन्ड. ठीक है क्योंकि ही एंड हिज ब्रदर्स आर डिसिप्लिन्ड. अगर ब्रदर भी होता तो भी आर ही आता ना. बट जब हम ही एज वेल एज हिज ब्रदर्स लिख रहे हैं तो इज डिसिप्लिन्ड यूज किया है हमने क्योंकि एज वेल एज से पहले जो सब्जेक्ट होता है उस नाउन या प्रोनाउन होता है उसके हिसाब से हम वर्ब यूज कर सकते हैं. तो अगर ये सेंटेंस आता है ही डैश हिज ब्रदर्स इज डिसिप्लिन्ड तो आप एन नहीं यूज कर सकते. आया समझ? फिर आप क्या कंजंक्शन यूज करोगे एज वेल एज. गॉट माय पॉइंट? सो मैम वी शुड ऑलवेज सी आवर हेल्पिंग वर्ब. नहीं नहीं नॉट ऑलवेज बट कॉन्टेक्स्ट क्या है ये आपको देखना पड़ेगा. अच्छा. ना ओके मैम. मेरा कहने अभी आपने ही एंड हिज ब्रदर भी लिखा होता तो भी आप आर ही यूज करते. करेक्ट यस. बट अगर मैं हिज ब्रदर्स एंड ही तो भी आप आर ही यूज करते. करेक्ट. बट जब हम एज वेल एज यूज करते हैं अगर सपोज मैं बोलती हूँ हिज ब्रदर अभी बता रही हूँ हिज ब्रदर एज वेल एज ही इज डिसिप्लिन्ड. हमें बहुत सारी चीजें नोट करनी पड़ती है जब हम इंग्लिश लैंग्वेज यूज करते हैं. तो मैं ये बताना चाह रही हूँ आपको अगर हमने ये सेम सेंटेंस है ना ही इज ब्रदर्स एज वेल एज ही डिसिप्लिन्ड ही एज वेल एज इज ब्रदर्स इज डिसिप्लिन्ड तो यहाँ पे इज नहीं आएगा. क्या आएगा? इज इज रॉन्ग हियर. आर आएगा क्योंकि एज वेल एज से पहले क्या है हिज ब्रदर्स क्या है प्लूरल. ठीक है नहीं समझ आया?
यस मैम अंडरस्टूड। अभी अगर हिज ब्रदर एज वेल एज ही आएगा तो हिज ब्रदर सिंगुलर है तो इजी आएगा, हिज ब्रदर एज वेल एज ही इज डिसिप्लिन्ड। यस मैम समझा समझा। तो मेरे कहने का मतलब है आपको आप एंड यूज करोगे क्या एज वेल एज यूज करोगे, आपको कैसे पता चलेगा सेंटेंस सेम है तो sentence. कहा कब कैसे रूल्स भी फॉलो करने पड़ते हैं कंजंक्शन के लिए, प्रेपोजिशन के लिए, सब पार्ट्स ऑफ स्पीच के लिए, ग्रामर के लिए। अंडरस्टूड नो? ये नो कौन बोल रहा है? 446 रॉबिन पॉल को क्या समझ नहीं आया रॉबिन? आ गया? यस मैम। ओके सो कैन आई एंड द मीटिंग नाउ? श्योर मैम। यस मैम। थैंक यू मैम। थैंक यू मैम। ओके वेलकम, आई एम एंडिंग द मीटिंग। ओके चलो।